साल का है इकतीस साल पहले था जो चालीस साल का इकतालीस साल पहले था जो पचास साल का इक्यावन साल पहले पहले था तो तो पता चला नहीं थे पहले तो नहीं थे तो नहीं थे लेकिन ये दुनिया थी यहां पर इंसान जहाँ हम रहते हैं कोई और रहता था जिस जमीन पर हम रहते हैं कोई और रहता था इसी तरह चंद सालों बाद इसी तरह चंद दिनों बाद दोबारा हम यहाँ से चले जाएंगे फिर वही घर हमारा किसी और का हो जाएगा वही जमीन किसी और की हो जाएगी वो मुल्क किसी और का हो जाएगा वो शहर किसी और का हो जाएगा तो पता चला इस छोटे से वक्त के लिए हम दुनिया में में आए इस छोटे से वक़्त अल्लाह पाक हमसे क्या चाहते हैं वमा जिन्ना वल इल्ला ए मेरे बंदो ए इंसानों हमने दुनिया के अंदर सिर्फ और सिर्फ तुम्हें अपनी इबादत के लिए भेजा दुनिया के अंदर हमने सिर्फ तुम्हें अपनी इबादत के लिए भेजा है हम ये देखना चाहते हैं कि कौन अल्लाह की मानता है कौन फजर की नमाज पढ़ता है कौन नहीं पढ़ता कौन जोर की नमाज पढ़ता है कौन नहीं पढ़ता कौन असर की नमाज पढ़ता है कौन नहीं पढ़ता कौन मग़रीब की नमाज पढ़ता है कौन नहीं पढ़ता कौन ईशा की नमाज पढ़ता है कौन नहीं पढ़ता आज की तारीख में लिखा जाएगा किसने फजर की नमाज पढ़ी किसने नहीं पढ़ी दुनिया गुजर जाएगी वो बंदा दुनिया से चला जाएगा लेकिन आज की फजर की नमाज दोबारा दुनिया में नहीं आएगी दोबारा जिंदगी में नहीं आएगी जिसने आज की फजर की नमाज पढ़ ली वो तो फायदे में रहा और जिसने नहीं पढ़ी वो नुकसान में रहा जिसने अभी जुम्मे की नमाज पढ़ ली वो तो फायदे में रहा और जिसने नहीं पढ़ी वो नुकसान में रहा अब ये वाला जुम्मा जिंदगी में दोबारा नहीं आएगा अब जो जुम्मा आएगा वो अगला जुम्मा होगा ये वाला नहीं होगा आज क्या तारीख है आज है तेरह सितंबर तेरह सितंबर तेरह सितंबर का जुम्मा जिसने पढ़ लिया वो तो खुशकिस्मत जिसने 13 सितंबर 2024 का जुम्मा नहीं पढ़ा अब सारी जिंदगी 13 सितंबर 2024 का जुम्मा नहीं आएगा अब जो आएगा वो अगली तारीख का होगा अगले साल का होगा अगले महीने का होगा अल्लाह पाक ये सारी रिकॉर्डिंग कल क्यामत वाले दिन दिखा देगी। ये जो दो फरिश्ते बैठे हुए हैं, इनका काम क्या है किरामन कातिबीन कि रामन कातिबीन ये सीधा हाथ का फरिश्ता नेकिया लिख रहा है ये उल्टा हाथ का फरिश्ता गुना लिख रहा है बुराइयां लिख रहा है ये लिख रहे हैं लेकिन डायरेक्ट रिकॉर्डिंग भी हो रही है आज दुनिया के अंदर इंसानों ने अपने हाथों से ऐसे ऐसे कैमरे बना लिए हैं कि इंसान देख भी नहीं सकते वहां पर भी कैमरे लगे होते हैं ये इंसानों ने खुद बनाए हैं और बाहर बाहर दीवारों पर लिखा होता है खबरदार खबरदार कैमरे की आंख आपको देख रही है यहाँ कोई गलत काम नहीं करना यहाँ कोई ऐसा काम नहीं करना कैमरे की आंख आपको देख रही है अगर कोई गलत काम करोगे फौरन अंदर से आकर तुम्हें पकड़ लेंगे फिर सजा मिलेगी तो ये दुनिया के अंदर जब इंसान इतनी चीजें बना सकता है तो सोचो अल्लाह ने कैसी चीजें बनाई वो अल्लाह फरमा रहे हैं यादूर वो अल्लाह तो तुम्हारी आंखों की खयानत को भी जानता है वो अल्लाह तुम्हारी आंखों की खयानत को भी जानता है जो तुम रात को छुप कर गुना करते हो जो सब सो जाते हैं और तुम उल्टी सीधी फिल्में देखते हो ड्रामे देखते हो गंदी फिल्में देखते हो सुदूर वो अल्लाह तुम्हारी आंखों की खयानत को भी जानता है जो तुम करते हो छुप कर इस जहान से कोई देखता है तुमको आसमान से खाकी पर मत करो खाक अपनी जिंदगानी को जवानी करो उस पर फिदा जिसने दी जवानी को ये जवानी किसने दी है अल्लाह ने दी है थोड़ी सी होती है जवानी बड़ी जल्दी खत्म हो जाती है अभी तो ख्वाहिशाती पूरी नहीं होती अभी तो कुछ करा ही नहीं होता कि बुढ़ापा आना शुरू हो जाता है थोड़ी सी जवानी होती है अभी जवानी में इंसान ख्वाहिशाती पूरी नहीं कर पाता बुढ़ापा आ जाता है असल जवानी जन्नत में मिलेगी असल जवानी जन्नत में मिलेगी ऐसी जवानी होगी कभी बुढ़ापा नहीं आएगा ऐसी खूबसूरती होगी कभी बदसूरती नहीं आएगी और ऐसी सेहत होगी कभी बीमारी नहीं आएगी ऐसी जिंदगी होगी कभी मौत नहीं आएगी वो अल्लाह पाक ने जन्नत में रखा है दुनिया में तो हर चीज आर्जी है यहाँ जवानी भी आर्जी यहाँ पर जिंदगी भी आर्जी यहाँ की खुशियाँ भी आरजी यहाँ की रिहाइश भी आरजी यहाँ की हर चीज आरजी है हमेशा रहने वाली जगह जो है वो है जन्नत की तो कौन कौन चाहता है कि हम हमेशा जन्नत में खुशहाल रहें? सब चाहते हैं लेकिन उसके लिए दुनिया के अंदर अपने आप पे कंट्रोल करना पड़ेगा अगर जन्नत पानी है तो दुनिया में क्या करना पड़ेगा कंट्रोल करना पड़ेगा किस चीज से कंट्रोल करना है अब दिल कर रहा है आंखों से बदनजरी करें कोई नहीं है कोई नहीं देख रहा <kuh> कोई नहीं देख रहा दिल कर रहा है शैतान ने दिल में ये बात डाली कि यार कोई नहीं देख रहा चल देख ले कोई अच्छी सी चीज देख ले कोई गुना देख ले यहाँ पर कंट्रोल करना ये है असल कंट्रोल करना ये है असल कंट्रोल करना कोई नहीं देख रहा दिल में ख्याल आए कोई नहीं देख रहा अल्लाह तो देख रहा है अल्लाह तो देख रहा है कि तुम ये नहीं समझो कि यहाँ पर कोई नहीं है अल्लाह तो देख रहा है और तुम ये भूल जाते हो कि अल्लाह के अलावा अल्ला वहाँ पर अल्लाह की मखलूक मौजूद होती है उस मखलूक को इंसान नहीं देख सकता अल्लाह की बहुत सारी मखलूक ऐसी है कि जो इंसानों को नहीं देख दिखती मिसाल के तौर पर आप जिनको देख सकते हो कोई जिनको देख सकता है लेकिन जिन है जिन है अल्लाह पाक ने कुरान करीम में सूरह जिन नाजिल फरमा दी सूरज नाजिल फरमा दी और ये जो शैतान है ये क्या है ये भी तो जिन है ये भी तो जिन है जब भी तो हमें नहीं दिखता वो अलग बात है कि इंसानों के रूप में आ सकता है उसको अल्लाह ने ताकत दी है तो अल्लाह पाक की ऐसी ऐसी मखलूक है जो इंसान नहीं देख सकता जब वो गुनाह कर रहा होता है तो ये उल्टे हाथ का फरिश्ता कहता है रुक जा उल्टे हाथ का फरिश्ता कहता है रुक जा ये तो हर जगह मौजूद होते हैं ये दोनों फरिश्ते हर जगह मौजूद होते हैं हम ये समझते हैं कि कोई नहीं देख रहा ये दो फरिश्ते फिर भी देख रहे हैं अल्लाह तो देख रहे हैं वो अलग बात है ये दो फरिश्ते भी देख रहे हैं जब इंसान गुना करने लगता है ये उल्टे हाथ का फरिश्ता देता है कि ए, ए इबन आदम नहीं कर नहीं अल्लाह को नाराज कर ये गुना नहीं कर तू क्या कर रहा है अल्लाह तुझे देख रहा है तू क्या कर रहा है अल्लाह तुझे देख रहा है लेकिन उस इंसान को उसकी आवाज नहीं आती ये कब आएगी इसकी आवाज जब ये वाली आंखें बंद हो जाएंगी और ये वाली आंखें खुल जाएंगी फिर सारी आवाजें आना शुरू हो जाएंगी फिर सारी आवाजें आना शुरू हो जाएंगी फिर बोलेगा या लई तनी लम अत तकानन खलीला या लई तनी लम अत तक फुलानन के काश के में शैतान की बातों में ना आता या लई तनी या लई तनी या लई तनी या तो बोलते हैं अरबी में काश के मैं ऐसा ना करता काश के मैं ऐसा ना करता आज कब्रिस्तान के अंदर जब हम जाते हैं पर वो कबर के अंदर से मुर्दे कुछ कह रहे होते हैं कोई सुनता है किसी को सुनाई नहीं देते लेकिन वो कुछ कहते हैं पता है क्या कहते हैं जब हम कब्रिस्तान जाते हैं तो हम सलाम करते सलाम करते हैं क्या बोलते हैं असलाम याबूर का या आल कबूर ये कहते नहीं कहते क्यों कहते हैं उनको सलाम कहते हैं अब आप मुझे ये बताएं कि सलाम जिंदों को किया जाता ही है मुर्दों को फिर सलाम का जवाब देना तो वाजिब है अगर आप किसी को सलाम करें या कोई आपको सलाम करे आप उसका जवाब देंगे नहीं देंगे क्योंकि सलाम का जवाब देना वाजिब है जब हम मुर्दों को सलाम कर रहे हैं तो वो बताए जवाब देंगे नहीं देंगे वो जवाब देते हैं लेकिन हम सुनते नहीं है वो जवाब देते हैं हमें सुनाई नहीं देता तो वो मुर्दे एक बात कहते हैं पता है क्या कहते हैं पता है आप लोगों को क्या कहते हैं वो ये कहते हैं कि तुम तो बड़े खुशकिस्मत हो तुम तो बड़े खुशकिस्मत हो अल्लाह पाक ने तुम्हें मौका दिया हुआ है अल्लाह पाक ने तुम्हें टाइम दिया हुआ है और तुम दुनिया के अंदर मौजूद हो हमें हम तो रोज अल्लाह से दुआ करते हैं या अल्लाह सिर्फ एक मौका दे दे या अल्लाह सिर्फ एक बार वापस दुनिया में भेज दे हम आपकी इबादत करके आएंगे यहाँ तक के अब तो सजदे से ही सर नहीं उठाएंगे लेकिन अल्लाह पाक फरमाते हैं यहाँ आने के बाद कोई वापस नहीं जाया करता आने के बाद कोई वापस नहीं जाया करता तो वो मुर्दे इंसानों से कहते हैं तुम बड़े खुशकिस्मत हो अल्लाह पाक ने तुम्हें टाइम दिया हुआ है अल्लाह पाक ने तुम्हें वक्त दिया हुआ है हमारी बात मान लो अल्लाह को राजी करके आ जाओ हमारी बात मान लो गुनाहों को छोड़ दो हमारी बात मान लो अल्लाह को राजी कर लो वरना सारी जिंदगी के लिए रोना है तो मेरे अजीज़ों जब भी कब्रिस्तान जाएं इस नियत से जाएं कि हमने भी एक दिन यहाँ आना है आज आप किसी को उठा कर लेकर जाते हो कल आपको भी उठा कर ले जाया जाएगा।, जाएगा कल आपको भी उठा कर ले जाया जाएगा कि कभी हम भी तुम में आह थी कभी हम भी तुम में चाह थी कभी हम भी थे जवान कभी हम भी थे चटान पता नहीं तुम्हें याद हो के ना याद हो हम भी यही कहा करते थे कि हमारे बगैर काम नहीं चलता हम भी यही कहा करते थे हमारे बगैर घर नहीं चलता लेकिन हमें मरते ही पता चल गया कि ये दुनिया धोखे का घर है हमें मरते ही पता चल गया ये दुनिया मकड़ी का जाला है हमें मरते ही पता चल गया ये दुनिया रेत का पानी है तो इंसानों अल्लाह को राजी करके वापिस आ जाए तो सब तोबा करते हैं ना तोबा करने की तीन शर्तें तोबा करने की कितनी शर्तें हैं तीन शर्तें हैं जब भी अपने आमाल से तोबा करें तोबा करने की पहली शर्त यह है कि उस पर अफसोस हो जो गुना कर लिया मिसाल के तौर पर अगर कोई आंखों के गुना में मुलविस है कोई गालियां बकता है कोई गाने सुनता है कोई किसी को बुरा भला कहता है कोई गीबत करता है कोई बदगुमानिया करता है कोई चोरी करता है या कोई नशा करता है या कोई नशा करता है ये सब क्या है गुना है नशा एक गुना है नशा एक लानत है आप ने हर नशा आवर चीज क्या है वो हराम है तो तोबा करने के लिए तीन बातों को जहन में रखना जरूरी है सबसे पहली बात अपने उस गुना पर नदामत हो अपने उस गुना पर क्या हो अफसोस हो और दूसरी शर्त क्या है दूसरी शर्त यह है कि आइंदा उस गुना को ना करने का पक्का इरादा हो और तीसरी शर्त ये है कि फौरन उस गुना को छोड़ दो सबसे पहली शर्त क्या है कि उस पर अल्लाह से माफ़ी मांगे ये गुना हो गया या मैंने ये नशा किया मुझसे ये गुना हो गया या, हो गया। या मैं इस पर माफ़ी मांगता हूँ ताकि मेरे आमाल नामे से वो गुना मिट जाए सबसे पहले आपने माफ़ी मांगी उसके बाद फौरन उस नशे को छोड़ दो फौरन उस गुना को छोड़ दो और तीसरी बात आइंदा कभी जानबूझ कर वो गुना ना करो तो तोबा करने के लिए ये तीन बातों का होना जरूरी है तो इन तीन बातों पर अमल करेंगे ना इंशाल्लाह यहाँ से जाने के बाद भी करेंगे दोबारा तो नशा नहीं करेंगे दोबारा अगर नशा करते हो देखो एक बार अल्लाह पाक ने समझा दिया दो बार समझा दिया तीन बार समझा दिया फिर पता नहीं दोबारा समझने का मौका मिले ना मिले अल्लाह पाक का ये कानून है पहले समझाते हैं है सलाम को फिरौन के पास भेजा जाओ जाकर समझाओ मूसा सलाम को अल्लाह पाक ने फिरौन के पास भेजा जाओ जाकर समझाओ इब्राहिम को नमरूद के पास भेजा जाओ जाकर समझाओ इसी तरह आज भी दुनिया के अंदर जो जो इंसान मौजूद है जो गुनाहों में लगा हुआ है अल्लाह पाक मुख्तलिफ तरीकों से कुरान के जरिए से हदीसों के जरिए ऐसी आप अलातम के इर्शादात के जरिए से समझा रहे हैं कि समझ जाओ कि ये नशा गुना है समझ जाओ ये आंखों से गलत चीजें देखना गुना है समझ जाओ चोरी करना गुना है समझ जाओ एक वक्त आएगा फिर कोई समझाने वाला नहीं आएगा अगर यहाँ से जाने के बाद दोबारा नशा करते हैं तो पता नहीं दोबारा फिर ये मौका मिले या ना मिले दर्स कुरान दर्र हदीस इस्लाही बयान फ़िकी मसाइल और वजाइफ के लिए मुफ्ती अबू बकर अंसारी के चैनल को सब्सक्राइब करें